चाईबासा की धरती में आज जो बारिश के बूंदों के बीच जो आज हमें ये प्यार दे रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री घबरा गए होंगे कि चाईबासा टाइगर का एंट्री कैसे हुआ। उनको लगता था कि हम ईचागढ़ सरायकेला खरसवा तक ही हमारा एंट्री ठीक हुआ है, लेकिन आज तो घबराएंगे। हमारे लगता है दीपक दा भी कहीं फोन ऑन करके अपना कार्यकर्ता को डांट फटकार ना करे।